दोस्तों, अगर आपको बार बार हिचकियाँ आती हैं और आप हिचकियाँ लेने से परेशान हैं तो हम आपको ऐसा उपाय बता रहे हैं। चाहे आपको किसी भी प्रकार की हिचकी आती हो, आप उसमें अदरक को लेना है। अदरक के टुकड़े को आपको चूसना है। अदरक के छोटे छोटे टुकड़े आप मुंह में डाल करके आप उन्हें चूस सकते हैं, तो आप देखते हैं कि आपकी हिचकी बहुत जल्दी बंद हो जाती है। दोस्तों, इस तरह के अच्छे नुस्खे एवं घरेलू दवाइयाँ आप अगर लगातार जानना चाहते हैं तो आप हमें फॉलो कर लीजिए। थैंक यू दोस्तों।